बेबी। तभी उसकी पत्नी आ जाती है और बोलती है, ये लो तबील, और बोली, आज आपने मुझे अंदर नहीं खींचे। तब वह मन में सोचने लगता है, इसे कैसे बताऊं, आज तो मैं नौकरानी के साथ नहा रहा हूं। और फिर बोलता है, आज मुझे लेट हो रहा है, इसलिए मैं अकेले नहा रहा हूं। तब उसकी पत्नी बोलती है, ठीक है बाबा, कोई बात नहीं, और पूछती है, आपने नौकरानी को कहीं देखे हो क्या? मैं उसे पूरे घर में ढूंढ लिया, कहीं दिख ही नहीं रही है। तब उसका पति बोलता है, वो शायद छात में होगी, कपड़े सुखा रही होगी, और बोलता है, तुम एक बार ऊपर जाकर देख लो। तब उसकी पत्नी ठीक बोलकर जाने लगती है तो अचानक उसे झाद्धू गिरने की आवाज आती है, और वह पीछे मुड़ती है और झाद्धू उठाती है और बोलती है, ये झाद्धू तो नौकरानी के हाथ में थी, तो ये वॉशरूम में कैसे आ गया? तब उसका पति बोलता है, झाड़ते झाड़ते शायद भूल कर चली गई होगी।